तो दोस्तों आज हम बात करेंगे होंडा की i10 है और इसमें जो इंजन है वो मिसिंग कर रहा है और इंजन का चेकलाइट भी आ रहा है। तो देखेंगे इसमें क्या फ़ॉल्ट है। इंजन में बहुत जर्क मार रहा है, तो इसमें देखेंगे क्या फ़ॉल्ट है, किस कारण से ये आ रहा है फ़ॉल्ट। तो हमारे पास ये लॉन्च का एक स्कैनर है, तो सबसे पहले स्कैन करके देखेंगे कि क्या फ़ॉल्ट आ रहा है। और दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक लाइक भी कर दें दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं सबसे पहले गाड़ी स्टार्ट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने ये मोबाइल डैशबोर्ड के ऊपर रखा हूँ, तो किस तरह से मिसिंग हो रहा है गाड़ी कितना, तो आप देख सकते हैं। और इंजन का चेक लाइट भी आ रहा है, आप देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट है मेरा। तो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं स्कैनर है, तो स्कैनर पे क्या फोल्डर है वो मैं आपको दिखा देता हूँ सबसे पहला। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, ये जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं ये 2016 का मॉडल है 1.2। तो ये हेल्थ रिपोर्ट मारेंगे, क्या क्या फॉल्ट है वो आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, ये जो फॉल्ट आ रहा है इस तरीके से फॉल्ट आ रहा है दोस्तों। बराबर आपको शायद नहीं दिखता रहेगा। क्लच स्विच इनपुट सर्किट माल फंक्शन है, एग्जॉस्ट कैमशाफ्ट पोजीशन, टाइमिंग ओवर और एडवांस सिस्टम का जो बैंक 1 में आ रहा है वो। और मिस फायरिंग का आप देख सकते हैं 1 2 3 4 पूरा सब में। प्रेजेंट में अभी आप देख सकते हैं 2 हिस्ट्री है, 1 और 2 में, और 3 4 में बता रहा। तो सबसे पहले मैं ये जो DT से आ रहा है उसको क्लियर करेंगे। क्लियर करने के बाद फिर आपको मैं दिखाता हूँ क्या फॉल्ट आ रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे 2 जो फॉल्ट आ रहा है, रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिस फायरिंग डिटेक्टेड, और दूसरा जो फॉल्ट आ रहा है सिलेंडर नंबर 3 मिस फायर आ रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पे प्लग चेक करेंगे, प्लग कैसा है, किस पोजीशन में। अगर प्लग ख़राब रहेगा, डाउट लग रहा है, तो उसको चेंज करके पहले देखेंगे दोस्तों उसको। तो उसके बाद आगे का देखेंगे क्या होता है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर दे दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमने चारों प्लग चेंज कर लिया, ये नया प्लग है, देख सकते हैं आप। यहाँ पे चारों प्लग हमने चेंज कर लिया, और ये आपके पास में जो दिखा रहा है ये पुराना प्लग है। तो इसमें 2 प्लग शॉर्ट था, तो प्लग शॉर्ट होने की वजह से वो मिस फायरिंग भी कर रहा था, इंजन चेकलाइट भी आ रहा था। तो ये हमने चेंज कर दिया अभी। उसके बाद अभी स्कैनर भी लगा के देखेंगे, कोई लाइट तो नहीं आ रहा इंजन का। अभी ये स्टार्ट करके पहले देखेंगे दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, स्कैनर मैंने लगा दिया है। अब इसमें चेक करेंगे फॉल्ट वोल्ट क्या आ रहा है। तो सेलेक्ट सिस्टम में जाएंगे, यहाँ पे इंजन का चेक करेंगे दोस्तों, रीड फॉल्ट कोड। तो यहाँ पे जो दिखा रहा था पेंडिंग में, अब इसको डिलीट करेंगे, डिलीट करके वापस चेक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, नो ट्रबल कोड लिखा हुआ आ गया यहाँ पे, देख सकते हैं। तो फॉल्ट जो था वो स्पार्क प्लग में था दोस्तों, क्योंकि उसको पहले क्लीन करके डाला था, फिर भी वो मिस फायरिंग डिटेक्ट कर रहा था वो। तो फिर अब ये स्पार्क प्लग हमने चेंज कर लिया है। तो इसमें जो प्लग लगा था वो इरेडियम का लगा हुआ था, तो हमने सही इसमें सादा जो नॉर्मल प्लग आता है वो डाला है सेम। तो स्टार्ट मार के देखते हैं मिसिंग होता है क्या, वो भी चेक करेंगे।
तो गाड़ी बंद है दोस्तों, अभी स्टार्ट करेंगे इसको। तो गाड़ी स्टार्ट हो गया दोस्तों, ये हमने रेस किया है। तो आप देख सकते हैं मेरा जो मोबाइल है वो थोड़ा भी हिल नहीं रहा है, वाइब्रेशन नहीं कर रहा, हल्का कर रहा। पहले कितना कर रहा था, वो बहुत ज़्यादा कर रहा था, तो अभी फ़िलहाल तो कम है। इसको रेस भी करके देखा, फॉल्ट कोड भी यहाँ से जो इंजन चेकलेट आ रहा था वो भी चला गया दोस्तों। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर देना दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।